अगले दिन चुलबुली और उसके सभी दोस्त नदी के किनारे कुकू को सबक सिखाने के लिए जाते हैं। कुकू उन सभी को देखता है और सोचता है कि जंगल के सभी पक्षी आज नदी के किनारे क्यों आ रहे हैं। वो सब कुकू के पास आ जाते हैं और चुलबुली बोलती है, कुकू भैया, ये जंगल हम सबका है। हम जंगल में कहीं भी घूम सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, इसलिए अब आप किसी भी पक्षी को परेशान नहीं करेंगे। कुकू को अपनी गलतियों का पछतावा होने लगता है और बोलता है, मुझे माफ कर दीजिए, मैंने आप सबको को बहुत परेशान किया है। फिर कुकू किसी भी पक्षी को परेशान नहीं करता और जंगल के सभी पक्षी खुशी खुशी रहने लगते हैं।